हाँ बंद कर दिया। निकाल सकते हैं हाँ? वरना कुछ नहीं खींच सकता। नहीं नहीं वीडियो कर हम भी सुना था। नहीं वो मैजिक ऐसे हो रहा है। मैं देख रहा हूँ यार, कब से वीडियो करके दे रखता है। ये बंदा हिंदू है, अभी से वो बौद्ध धर्म का दीक्षा ले रहा है। आज से वो बौद्ध का शिष्य है।
ভালো করছে। हाँ हाँ सर। क्या कर रहे हैं? बंद करो। हाँ बंद कर दिया। नहीं कर सकते ऐसे। हाँ फोटो कुछ नहीं खींच सकता। नहीं नहीं वीडियो कर रहा नाम भी सुना था। नहीं वो मैजिक ऐसे हो रहा है। मैं मैं देख रहा हूँ यार, कब से वीडियो करके दे इतनी चालू हो गया। खेल कूद नहीं करते तुम लोग? खेल कूद खेल कूद हाँ बंद है। सैटरडे और संडे में कर सकते हैं। कौन सा खेल कूद करते हो? वो उधर है ना वो उधर बास्केटबॉल। हाँ नहीं नहीं फुटबॉल खेलते हो? क्रिकेट क्रिकेट तो पता नहीं। नहीं पता है? खेलना तो आता है क्रिकेट, बट ये नहीं पहना तुम्हारे जैसा कपड़ा? उसके वहाँ पे नहीं है ना। क्या? उन्हें ऐसे ऐसे कपड़ा नहीं है ना अभी। क्यों बनाया नहीं अभी। ना नहीं हाँ ध्यान करते हो ना तुम लोग? नेपाली नहीं आता मुझे। बाबू ध्यान करते हो ना? क्या मैं करूं? मेडिटेशन एक बार ऐसा कर दो। वीडियो मत बनाना, सच्ची बोला है। किधर वीडियो बनाया देखा? अभी मैं जा रहा हूँ खसड़ा, जहाँ पे वाटरफॉल है।